गरीब नवाज, आपका कलमा पढ़ने वालों से कहा जाता है कि उन्हें मिटा दिया जाएगा। औरतें रो रही हैं, मर्द रो रहे हैं, हम सब परेशान हैं। गरीब नवाज, हमें गम दिया जा रहा है। गरीब नवाज, मेरे अजमेर के राजा, मौला कायनात के दिलबर, मेरे गरीब नवाज, मखदूम कायनात की नजर के नूर, तेरी बारगाह में हाजिर हो गया हूँ। तुझसे अर्ज करता हूँ कि अब तेरे गुलाम जाए तो जाए कहाँ। तमाम लोग कर रहे हैं, सहमे हुए हैं। जब मैंने रोना शुरू किया, आवाज गरीब नवाज की अब आवाज आई, तुम्हें कोई नहीं मिटा सकता, ना कोई उखाड़ सकता है। मैंने कहा वो मिटा देंगे, उनके पास ताकत भी है, दौलत भी है, शौहरत भी है, पैसा भी है, कहा नहीं मिटा सकते, उनके पास पावर है, मगर तुम्हारे पास गरीब नवाज है। मैंने कहा सरकार वो मिटाने की कोशिशें कर रहे हैं। कब पीछे चला जा, मैंने कहा थोड़ा पीछे, कितना पीछे, कब पीछे चला जा। माजी में मैं चला गया इतिहास में, 100 साल पीछे, 200 साल पीछे, 300 साल पीछे, 400 साल पीछे, 500 साल पीछे, 600 साल पीछे खड़े होकर कह रहा हूँ, मेरे गरीब नवाज, तारीख में हिस्ट्री में कुछ भी नहीं मिला। और पीछे जब मैं 750 साल पीछे आया तकरीबन, तो क्या कुछ मिला? मैंने कहा क्या? मैंने कहा ऊंट बैठे,